रहा है एकदम टकाटक। देखिए अगर आपको जो हेलो दोस्तों, कॉन्टेक्टर रिले को होल्ड कैसे करते हैं, देखिए इसका कनेक्शन अभी हम दिखाएंगे कैसे होल्ड करते हैं। देखिए हमारा रेड स्विच है जो कि 2 तार लगा लिए हैं। रेड स्विच है जो कि ऑफ होता है इससे, और ये ग्रीन तार है, ग्रीन तार, और एक ये येलो है, ये ग्रीन बटन है जो कि इससे स्टार्ट होता है मोटर। इसको देखिए होल्ड कैसे करते हैं। इस बटन को देखिए 2 तार को, दोनों ग्रीन बटन को इसमें 2 तार जोड़ लीजिए। जोड़कर इसको रिले में दे देंगे। सप्लाई सीधा रिले में जाता है इसका सप्लाई। देखिए यहाँ से इसको कट कर लेंगे। इसका कनेक्शन सीधा इसके सामने होता है यहाँ पे। देखिए ये हमारा कनेक्शन हो गया रिले से सीधा इसके सामने। और जो ये ग्रीन स्विच है, या जो ग्रीन स्विच है इसका भी येलो तार यहाँ पे कनेक्शन होगा। यहाँ पे ये एक प्लग है, प्लग का वायर है जो कि इसका भी कनेक्शन एक ही बार कर लेते हैं। देखिए यहाँ से न्यूट्रल फेज जाता है, यहीं से इसको भी यहाँ पे सप्लाई दे लेंगे, इसको यहाँ पे दे लेंगे। देखिए हमारा हो गया। ये फेस का कनेक्शन है, फेस का, ये न्यूट्रल है। और देखिए ये रेड स्विच का कनेक्शन करेंगे। बहुत आसान है, समझ आपको एकदम पूरा वीडियो समझ में आएगा, पूरा वॉच करिएगा। देखिए येलो तार को भी सीधा रिले में दे देते हैं। देखिए इसको भी जोड़ लिए। और हमारा ग्रीन तार है जो रेड स्विच का, इसको हम सीधा फेस ये है हमारा न्यूट्रल हो गया। यहाँ पे इसको ज्वाइंट करके सीधा यहाँ पे दे देंगे न्यूट्रल फेस। देखिए इसको होल्ड कर दिए, कस लेंगे टाइट। देखिए अब हम सप्लाई दे दिए इसमें। देखिए सप्लाई दे दिए। ये हमारा ग्रीन, ये हमारा रेड। अभी देखिए इसको चालू करेंगे तो हमारा होल्ड हो गया है। देखिए स्टार्टर चालू हो गया। हमारा रेड स्विच है, इसको हम ऑफ करेंगे तो ऑफ हो गया। देखिए काम करने लगा। देखिए स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट, रेड को दबाएंगे तो बंद। देखिए स्टार्ट, देखिए बंद। इसमें भी हम आउटपुट देकर देखते हैं कि करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पे सप्लाई दे लेते हैं, अभी टेस्टिंग करके दिखाएंगे आपको। एक होल्डर ले लिए है। ये हमारा आउटपुट है। यहाँ से मोटर में आउटपुट जाता है, यहीं से करंट जाता है, स्टार्टर चालू होता है तो।
देखिए इससे मैं बल्ब लगा लेते हैं क्योंकि आप लोग को पता चले चालू होने पे स्टार्ट हो रहा है कि नहीं। देखिए अभी हम करंट इसमें दे चुके हैं। अभी देखिए स्टार्ट बटन को देखिए ऑन किए तो चालू हो गया ग्रीन बटन, और रेड बटन को चालू किए तो ऑफ हो गया। देखिए इसी प्रकार से हमारा समरसेबल का स्टार्टर काम करता है। देखिए ग्रीन से चालू हो गया और रेड से बंद हो गया। इस प्रकार से अगर आप कनेक्शन करेंगे देख लीजिए कैसे होता है, इसमें होल्ड कैसे होता है। हमारा ग्रीन बटन का रिले में सप्लाई दिए हैं और येलो तार को सीधा न्यूट्रल से दिया है और इसको होल्ड किए हैं। और रेड बटन को देखिए सीधा रिले से कनेक्शन किया है और इसको फेस दे दिए हैं। फेस देने के बाद यहाँ से आउटपुट निकाल दिए हैं। देखिए हमारा काम कर रहा है एकदम टकाटक। देखिए अगर आपको जो भी वीडियो में दिक्कत होगी तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपको रिप्लाई जरूर देंगे।